हेलो दोस्तों, आप देख सकते हो ये सब्जी बना रही हूँ मैं। ये देखो, ये गार्ड गोभी है, ये बड़ी है। ये बड़ी हमने हाथों से बनाई है, पेठा और काली दाल पीस के। और ये जो हरे हरे दिख रहे हैं, ये पालक का साग है। ये मिक्सचर सब्जी बन रही है, हरी सब्जी, और ये कच्ची मिर्च डाल के। हरी सब्जी खाना किन किन लोगों को पसंद है, कमेंट ज़रूर करना।